बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाकिस्तान गोट फार्मिंग में खुश आमदीद। उम्मीद है तमाम भाई बखैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आपकी जानो माल इज़्ज़त अबरू और रिज़्क़ उम्र में बरकतें अता फ़रमाए। दोस्तों, मैं आपका नहायत ही मशकूर हूँ जिन्होंने मुझे और मेरे चैनल को फ़ज़ाई बख्शी और आज हमारे चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर पूरे हुए हैं। जिन दोस्तों ने मेरी वीडियोस को लाइक किया, शेयर किया और कमेंट किया और मेरा इतना साथ दिया, मैं तमाम दोस्तों का नहायत ही मशकूर हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप बखूबी वाक़िफ़ हैं, इंटरनेट आज के दौर में बहुत से मशागल तमीरी, तखरीबी, इस्लाही कामों के लिए बड़ा एक करामत साबित और वक्त की ज़रूरत बन गया है। इसी सिलसिले में आप सब के लिए हमने अपने चैनल पाकिस्तान गोट फार्मिंग को मुतारिफ़ कराया। आज इंतहाई खुशी के साथ मैं तमाम दोस्तों और भाइयों को मतला करने के साथ साथ शुक्रिया अदा भी करता हूँ कि मेरे और आपकी पसंद की बदौलत 1000 सब्सक्राइबर मुकम्मल करते हुए हम अपनी मंजिल की तरफ गामज़न हैं। साथ उन दोस्तों का मशकूर हूँ जिन्होंने लम्हा मेरी हौसला अफजाई की, अपनी बेहतरीन आरा और मज़ीद मुफीद मशवरों से आगाह किया। मेरे कुछ दोस्तों ने इसको नापसंद भी किया, मैं उनकी राय का भी मुंतज़िर रहूँगा। गोट फार्मिंग चैनल को देखते रहें, अपनी राय और मशवरों से हमको आगाही दें। इंशाअल्लाह हम सब मिलकर एक मजबूत ज़री निज़ाम के लिए कोशां हैं। वीडियो को साथ साथ लाइक भी करते जाएं, शेयर भी करते जाएं और दूसरे दोस्तों को इनवाइट भी करते जाएं। अल्लाह आपका, मेरा, हम सब का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान गोट फार्मिंग, पाकिस्तान जिंदाबाद। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.